Good morning everyone. I am Jatin. I am Ridul Gautam. We students of PMC Kendriya Vidyalaya Tagore Garden of class 7 had made a project on IoT based smart garage door opener. We can use this by an application. पहले बताओ तो क्या कुछ प्रॉब्लम बताओगे कि जैसे देखा कि आजकल क्या है कि रात में कोई आया है, गेट कीपर सो रहा है, ठीक है, मेरी कार बाहर खड़ी थी, ठीक है, मैं नॉक करके उतरा वो बट उठा नहीं, तो मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसा ऐप बनाया जाए कि मेरी कार जैसी ही आए मेरे घर पे मेरे फ़ोन में ऐप इंस्टॉल हो, जैसे मैं उसको तुरंत मेरे गेट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाए और मैं उसको क्लोज कर दूँ, बटन को क्लोज कर दूँ। ठीक है, ये मेरी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। अब मेरा क्या है कि मैंने सिस्टम ये डिज़ाइन करा है, इसमें ये चीज़ें मैंने लगाई है, कंपोनेंट लगाई है। नाउ आई विल शो द वर्किंग कि कैसे वर्क करता है। ये कनेक्ट है हमारे एप्लीकेशन से, जैसे हम ओपन क्लोज करेंगे ये ओपन और बस बताओ ना उसके बोल के दिखाओ, तू तो रुक रहा है। बोल जल्दी बोलो, बड़ा समय नहीं है जो फिर अरे बोल भाई, क्या कर रहा है? Good morning everyone. I am Jatin. I am Ridul Gautam. We students of PMC Kendriya Vidyalaya Tagore Garden of class 7 had made a project on IoT based smart garage door opener. Sometimes at late night we get home and हिंदी बोल लो, नहीं इंग्लिश समझ में तुम्हें मैसेज कन्वे करना भाई, मैसेज कन्वे करो। तुम्हें हिंदी बोलनी है तो हिंदी बोल लो, कोई नहीं हिंदी इंग्लिश मिक्स करके बोल लो। तू अपना अपना बोल, वो तो बोल ही लेगा, उसको तो एक भी नहीं, तू बोल, पूरा बोल। I am Jatin of class 7B had made a project on IoT based smart garage door opener. For this project, जब हम रात को लेट घर आते हैं और जो हमारा वर्कर होता है जो गैरेज का डोर ओपन करता है बंद करता है, तो उसे ज़्यादा अगर वो नींद में होता है उसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है डोर ओपन करने के लिए। इसके लिए मैंने एक प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया जिसमें हमें बिना फिजिकल मेहनत के हम अपने फ़ोन के एप्लीकेशन से ही इसे ओपन क्लोज कर सकते हैं। वेरी गुड, ऐसे ही बोलना है बस, जैसे